बारिश आने वाली है। बंदर तुरंत तैयारी के साथ जमीन में बहुत से गड्ढे खोदना शुरू कर देता है। गड्ढे तैयार होते ही समझदार बंदर सारे गड्ढों में छोटे छोटे पौधे लगाना शुरू कर देता है। पौधे लगते ही बंदर वहां बैठकर बारिश का इंतजार करता है। रात तक तेज बारिश हो जाती है। अब बंदर तुरंत अपनी झोपड़ी से एक बड़ा घंटा निकालता है और उसे बजाना शुरू कर देता है। घंटे की आवाज सुनकर वहां पर सूखी जगह के प्यासे आ जाते हैं और गड्ढों से पानी पीते हैं। धीरे धीरे वहां कुछ समय में पेड़ बड़े हो जाते हैं। अब सारे जानवर वहां रहने लगे। अब आपकी बारी। वीडियो को लाइक और